Good morning. It's 12 o'clock in the afternoon. My mom had to go somewhere very urgently. So I'm home alone today. There's nobody. I slept in the hall because my mom threw me out from the bedroom. Aisa kuch nahi hua tha. Main mazak kar rahi hun, yaar. I woke up early, but I was reading a book. So now I'm going to have my coffee and chit chat. Am I the only one who doesn't like being home alone? Like, since COVID has kicked in, I don't like being home alone because my mind has gone mad. I keep having these coffee sari negative thoughts and I'm like, shit, being home alone sucks. It's different when your friends come over for a house party or something. But I've got editing today because there's a comedy sketch to upload tomorrow, so I can't house party today. Pagal ladki sheshe. Okay, I guess I have to drop that idea, but just in case I feel like partying, nobody will come because everybody has work to do. Kaam dhanda nahi hai kya sabko? What you're looking at me, huh? Arre kar le party sheshe, arre kar le. Tu karna, tu karte hai. You're literally just sitting alone and talking to yourself and fighting with a girl looking at the camera, which is you yourself, you idiot. Waise meri mummy kidhar gayi nahi hai, idhar hi hai. See, this is my mom and this is Pagal Bintu and this is my mom and this is my grandmother. I'm on chapter 6. It says routine. Every day think as you wake up today. I'm fortunate to be alive. I have a precious human life. I'm not going to waste it. Okay, I've actually read this page. Today's routine is having my coffee, then getting fresh, and then I forgot what I had to do then. Yeah, I have to sit to edit the comedy sketch that is Types of Tuition Teachers Part 2. Upload it tomorrow. I just feel like singing a song now. Are you mad, Sheshe? Are you so moody? Main uchiya diwara rakhiya is dil de char chafere thayu samb ke rakhniya koi dil te na la le tere te mera pehla ve dil tutya hai tutya mera ek vaari tayo dil di diwara te main ik na banayi bhari. Girl, the meaning of this song is so good. If you don't know this song, you should really Google it and check it out. It's very good. Yes, I'm gonna finish my coffee, get fresh, and then sit for editing. Editing, ding, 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 ding. Gosh, I have to clear up this bed, man. Yeah. यार ये जो लोग हैं ना जो मुझे फालतू में नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर करा देना ऐसे लोग मुझे बिल्कुल नहीं पसंद. My mom couldn't remove cash from her ATM card. That's the reason she got me down. And अभी आके बोलती है कि मेरे पास तो थे पैसे. तो फिर मुझे क्यों बुलाया नीचे? अरे वो निकल नहीं रहा था उसमें कुछ तो डाल रहा था. Like, पता नहीं मैंने क्या बटन दबाया कुछ गड़बड़ हो गया था. मम्मी यार किसी से हेल्प मांग लेती. हेल्प क्यों नहीं मांगा तू घर पे है तो मैं हेल्प किसी और से क्यों मांगू? नहीं ऐसा अज्यूम करने का कि मैं नहीं हूँ घर पे. क्यों अज्यूम करूँ? क्योंकि मुझे कंटाला आ रहा था नीचे आने. तुम लोग के लिए कितना बार मैं नीचे आई रहेगी कितना कुछ किया रहेगी. मम्मी तू तो कभी नहीं आती है. जब मैं बोलती हूँ पैसा लेके नीचे कभी नहीं आई है. कभी नहीं बोलती ऊपर लेके आ. ऊपर आ पैसा चाहिए तो ऊपर आ. झूठ मत बोल समझी. मम्मी तू झूठी है. तेरा बेटा झूठा है. अभी मेरी मम्मी मुझे बोल रही तू कुछ मंगा ले. तो मुझे बोल रही है चपाती भाजी मंगा रोटी भाजी मंगा पनीर की सब्जी मंगा. मम्मी यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट फॉर मिडिल क्लास किड्स ऐसा खाना मंगाने का अपॉर्चुनिटी मिला तो हम यहाँ चपाती भाजी में सब ये सब अपॉर्चुनिटी वेस्ट नहीं करते. वी ऑर्डर फॉर बर्गर और पिज्जा. तू तो ऐसा बिहेव करे जैसे तू कभी खाती नहीं है. तू तो कभी साल में एक बार भी मुंह नहीं देखे बर्गर का. नहीं देखा है मैंने. झूठ क्यों बोलती है हनी? झूठ क्यों बोलती है? शर्म आते हैं. नहीं चार दिन तू मोमोज का मुंह देखती है शॉर्मा का मुंह देखती है और बोल मुझे तो नाम भी नहीं आते. मोमोज को मुंह तो होता ही नहीं है. शॉर्मा को भी मुंह नहीं होता है. मुंह सिर्फ इंसानों को होता है. मुझे पता है कितनी बिचारी है समझा. मम्मी तो चिल्ला रही क्यों है यार? मेरे पापा जब ये घर से निकले थे तो बोल के गए थे कि अपने बच्चों पे चिल्लाना मत. उनको बोलने का मौका ही नहीं था. बोल के गए थे मम्मी. उन्होंने तेरे कान में बोला था चिल्लाना मत. मम्मी इमो क्यों हो रही है यार? इमो मत हो यार. मम्मी मैं हूँ ना. मम्मी मैं हूँ तेरे लिए. तू सेंटिमेंटल मत हो. सेंटिमेंटल जजमेंटल फुल ऑन मेंटल. गाइस मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि मैं क्या मंगाऊं. तुम लोग जब तक बताओगे तब. चपाती मंगाती है कि नहीं? नहीं तो मैं चपाती अभी बना के दूं तुझे. नहीं नहीं मैं मंगा रही हूँ. अरे मैं मंगा रही हूँ यार. पर मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि मैं क्या मंगाऊं. तुम लोग जब तक बताओगे तब तक. सर मंगाओ. कौन से सर? मनोज सर, प्रशांत सर. बाबा प्लीज तेरे नाम पे जाके एक सबसे. मेरी मम्मी ने प्रशांत सर के साथ कॉलेज में आके झगड़ा किया था और मैंने बोला था झगड़ा करने की जरूरत नहीं है. फिर भी मिले तो मुझे शर्म आएगा. मम्मी को मैं बचपन में बोलती थी कि मुझे लोग सताते हैं तब तो आई नहीं झगड़ा करने. एक बार कॉलेज के टाइम पे मैंने बोला अरे दिमाग खा रहे मेरा
तो गई और झगड़ा वगड़ा मिस क्या दिमाग कर रही है। मैंने बोला कि मेरा मुझे सता रहे कॉलेज में, तो मेरी मम्मी कॉलेज में उन्होंने सताया नहीं था, समझा ना, झूठ मत बोलो। तो क्या किया था, मुझे सताते थे, प्रशांत सर तेरे को सताया नहीं था, सताते थे प्रशांत सर मुझे, वीडियो देखेंगे तो बोलेंगे तुझे, प्रशांत सर मैं मजाक कर रही हूँ, सता रहे थे मुझे सब लोग। और मैंने मम्मी को बोला कि मुझे सता रहे, तो मेरी मम्मी लाई अरे यार ठीक है मैं जाती हूँ, और झगड़ा करके आई। झगड़ा मतलब ऐसा मेरे बेटे को ऐसा झगड़ा नहीं किया, एकदम सटल झगड़ा। मैंने बोला इधर जरूरत नहीं, नहीं बट उतना भी किया तो मेरी मम्मी ने पूरे गाँव को जाके बोला। अब तेरे को पता है मैं गई थी मेरे बेटे के कॉलेज में झगड़ा करने, झगड़ा करने नहीं गए थे, मैंने मेरी बेटी के लिए स्टैंड लिया, स्टैंड लिया मेरी बेटी के लिए, क्योंकि जहाँ जरूरत है मम्मी वहां तो नहीं जाती। हम लोग डेंटिस्ट के पास गए थे, तो मेरे डेंटिस्ट ने मुझे पूछा डू यू हैव एनी बैड हैबिट्स, तो मैंने बोला नो। डॉक्टर ने पूछा डू यू ड्रिंक अल्कोहल, तो मैंने बोला ऐसा ओकेशनली हो जाता है, यस शी ड्रिंक्स ओकेशनली, बहुत कम पीती है ना। मैंने बोला ऐसा होता है मतलब कभी कभी, नहीं कभी कभी मतलब ओकेशनली पीती है डॉक्टर। और मैं ऐसी थी ओके, फिर डॉक्टर ने बोला डू यू स्मोक, नो शी डजंट, यू स्मोक, स्मोक करती है तो बोल दे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। मैंने बोला नो आई डोंट, सो डू यू हैव एनी अदर हैबिट्स, नो नहीं कुछ नहीं करती है, ये करती है क्या, नहीं नहीं करती। मैंने बोला फिर मम्मी तेरे दांत के चेकअप के लिए आ जाते ना हम लोग, मेरे दांत के चेकअप के लिए क्यों आए, तू ही बात करना चाहती है तो। फिर डॉक्टर वॉज लाइक आपकी मम्मी बहुत मॉडर्न है, बहुत अंडरस्टैंडिंग है। मैं बोला इधर अंडरस्टैंडिंग क्या है भाई, बात करने का अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा तो अंडरस्टैंडिंग क्या है। तो मम्मी मैं तेरे साथ कोई डॉक्टर के पास नहीं जाने वाली, कभी भी ना डॉक्टर और लॉयर से झूठ नहीं बोला। तू झूठ ही बोल रही थी उधर, ओकेशनली पीती है, पीती नहीं है तो कभी-कभार पीती है, ओकेशनली का मीनिंग कुछ और होता है। तो आई जस्ट वांट टू टेल यू कि मेरी मम्मी को कोई अपने साथ डॉक्टर के पास मत लेके जाना, वो तुम लोग को बात करने नहीं देगी। वो मुझे पूछ रही थी ना, तो मैं बोला स्मोकिंग नहीं करती, लेकिन मैं फिर तुझे उससे कंफर्मेशन चाह रही थी ताकि नहीं करती है ना, मैंने पूछा नहीं मम्मी पर, मुझे नो नो ऐसा बोलने ही नहीं दिया तूने, नहीं नहीं करती, करती है क्या तू, एक तो नर्वस हो रही थी मुझे फ्रंट, अरे करके वो डॉक्टर से तेरा बात बराबर से हुआ, तेरा जबान नहीं खुल रहा था, तेरा मुंह से बराबर की डॉक्टर को आंसर्स नहीं आ रहे थे, क्योंकि हम लोग जो डॉक्टर के पास फटी पड़ी थी, समझा ना मम्मी व्हाट इज दिस लैंग्वेज, फटी पड़ी थी। हम लोग जो डॉक्टर के पास गए थे, वो डॉक्टर बैठे थे एक, और उनके बाजू में तीन कोई तो थे खड़े, और जो भी वो पूछ रहे आप पीते हो और सब ऐसे देख रहे, आप स्मोक करते, आपका दांत दिखाओ, आपका बगल दिखाओ, आपका हाथ दिखाओ, ऐसा हो रहा था। और मैं दीदी ये लोग क्यों लेफ्ट राइट कर रहे हैं। फिर मुझे मालूम पड़ा अपेरेंटली वो लोग स्टूडेंट्स थे उनके, और वो लोग कुछ पेशेंट के साथ बैठते, तो कुछ बच्चे टाइम पास करने के लिए उधर टाइम पास नहीं करने के लिए खड़े थे, उनके इंटर्न्स नहीं थे वो लोग भी डॉक्टर्स थे, बट आई थिंक दे वर स्टैंडिंग देयर टू लर्न समथिंग। बट माय पॉइंट इज दैट तुम लोग ने मुझे डरा दिया यार, अमर अकबर एंथनी, उनका नाम था अमर अकबर एंथनी, सच में आई एम नॉट किडिंग। Oh my God, डॉक्टर का कॉल बैक आ गया, मैं तो भाग रही हूँ। So I had a doctor who helped me a lot with my headaches, and now I'm supposed to say thank you to him, but I feel shy. My mom is saying thank you to him now. My mom is. Oh my God! डॉक्टर जी, like अभी तक तो तुम लोग को पता ही चल गया होगा कि मुझे डॉक्टर्स के सामने बहुत एंजाइटी फील होता है यार, आई फील शाय। सो माय मॉम इज नाउ टॉकिंग टू हिम एंड शी इज रनिंग बिहाइंड मी विद हर फोन बिकॉज शी वांट्स मी टू से थैंक यू, पर मुझे नहीं बोला यार, मतलब तो मेरे इमोशंस पहुंच जाएंगे मम्मी के तरफ से, बट मुझे शर्म आती है यार। सो इफ यू आर अ डॉक्टर एंड योर पेशेंट इज वेरी शाय, प्लीज माफ कर दो पेशेंट को भाई। मुझे जनरली भी गोइंग टू डॉक्टर्स एंड टेलिंग देम दैट आई एम नॉट फीलिंग दैट वेल, आई फील वेरी स्कैर्ड टू डू दैट, आई फील लाइक द डॉक्टर विल स्कोल्ड मी एंड आई डोंट नो व्हाट आई विल डू आफ्टर आई ग्रो अप, आई हैव ऑलरेडी ग्रोन अप नाउ। But hello guys, welcome to this Friday and to this investigation on GVTV. क्या बता सकती है कि आपको आज नीचे क्यों नहीं जाना है, दूध पीना है इसके लिए और दूध चाहिए। मम्मी हम लोग इन्वेस्टिगेशन करें प्लीज, ये जो टिकली लगा के जो बच्चे दूध पीते बहुत ही क्यूट लगते हैं, तब तुम बताओ। अच्छा तुमको और दूध चाहिए, उसको और दूध चाहिए बोल रहे हो, जो है वही पीने तो दे पे। जीविका तुम्हारा ऊन कैसा है, इसको बात करने नहीं आता है, जल्दी करो। अब तो सब बोलेंगे जीविका को बात ही करने नहीं आता। जी मैं हूँ ना, आप डरो मत। जी भी वो है, वही तो टेंशन की बात है। तुम्हारी शक्ल पे 13 क्यों बजे, हेलो जल्दी करो जीवी, क्लास तो मुझे। वो उंगली हिला रही है, उंगली हिलाने पे पैर हिलाने पे कुछ भी क्लास तो मुझे। और जो हंस रहे ना मैं उनको मारने वाली हूँ, आवाज नहीं करेगा, पीने के सच में चावल। जीविका को प्यार कम डांट ज्यादा पड़ती रहती है। जीवी इधर आओ। अच्छा अब ये फालतू का नाटक शुरू, कौन है मैं देखती हूँ अभी, कौन आपको।
है, किसका बाले है, हम दोनों बना रहे, तुम फ्रेम में मत आओ, तुमको नहीं पसंद है ना वीडियोस बनाना। आज तो मुझे बोल रही थी बेडरूम में मैं कुछ भी बात करती हूँ तो आप मेरा वीडियो लेने लग जाते हो, तो नहीं ले रही तुमको, तुम मत। हाँ हाय गाइस, अरे अरे तुमको नहीं पसंद है ना वीडियो बनाना, नहीं नहीं मत आओ। हाय, ये देखो मेरा छोटा सा भाई विवान, ये बहुत बेचारा है, बहुत गुड बॉय है, अपनी मम्मी की पूरी सारी बातें सुनता है। कौन आ गया ये, अरे ये कौन आ रहा है बार बार फ्रेम में? जिन लोगों को वीडियोस लेना नहीं पसंद वो स्वयं फ्रेम से बाहर चले जाए। नहीं, मैं नहीं बाहर जाऊंगी। और तुमको नहीं पसंद है ना, ये लो बिंदी लगा, बिंदी लगा के जाओ, आ जाओ। सो स्वीट ऑफ यू बेबी। किधर है टिक, मुझे दिख रहा तो नहीं है। अच्छा हाँ, ले रहने दो, रहने दो। थैंक यू विवान। ये है दो लोग जिनको वीडियोस बनाना बहुत पसंद है। क्या हो गया? जीविका आज बोल रही थी मुझे वीडियोस बनाना पसंद नहीं, मैं कुछ भी बात करती हूँ आप मेरे वीडियोस लेने लग जाते हो। हाँ तो मैंने नहीं लिया उसका वीडियो, मैं और विवान अभी वीडियो ले रहे तो प्रॉब्लम हो रहा है, दिख रहा है ना प्रॉब्लम, दिख रहे हैं। कन्विंसिंग हमने जीवी को ले लिया फ्रेम में, जीवी का बोल रही थी उसको बिल्कुल बनाना पसंद नहीं, फिर हम दोनों बनाने लग गए तो फ्रेम में आ रही थी। कैसा लग रहा है जीवी अभी फ्रेम में आके? अच्छा लग रहा है। और तुम्हारा वुंड कैसा है? ये वो मत निकालो। अच्छा है, आप कैसे हो? क्या है? आप भी अच्छे रहो। मैं भी अच्छी रहूं। ओके, और विवान कैसा है, गुड बॉय है कि बैड बॉय है? बैड बॉय। क्यों, क्या किया उसने आज तुमको? उनको बहुत मार डालो। झूठ बोलती है, ओ गॉड। क्या बोलना चाहते विवान तू इसको? जब मैं ना ये क्या बोल रहा था, मैं जब मैगी बना रहा, जिसने मैगी बनाया पापा ने इसके लिए मैगी बनाया, तो उसने क्या किया कि खुद ही खा लिया सब, मेरे को एक भी नहीं किया। फिर बोलती है मैंने दो मैगी बनाया तो मैंने एक बोल में बनाया, तो मैंने बोला क्या हुआ ऐसा क्यों देख रहे हो, तो उसने बोला मैगी दे दे, तो मैंने बोला तुमने शेयर किया। अच्छा मैगी दोगे? फर्स्ट सेकंड टाइम तूने बनाया तो ऐसे बोली मैगी दोगे। अच्छा फिर तो मैंने बोला तुमने दिया, तुम आए नहीं थे तो मैं कैसे देती, ऐसा बोलते हो। ये तो गलत कर दिया भाई। अरे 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 अरे, प्रॉब्लम तो देखो कितना होता है जब खुद के ऊपर कोई चीज आती है। जब फिर मैं ना पानी पीने गया ना, आधा मैगी उसने खा लिया था। क्या बोलना चाहती हो तुम इस पे? बहुत गंदा। ये क्या रिप्लाई है? जब भी मैं उसको टैप बंद करने बोलता हूँ तभी ये नहीं करती। मैं इसको बोलता हूँ चार्ज पे रखो, चार्ज पे रखो, फिर क्या होता है बताओ? फिर वो एक मैं नोट आता है कि योर टैबलेट विल शट डाउन इन 30 सेकंड, तो बोलती है चलो चार्ज पे रख दो। मेरे को ऐसा आके बोलती है, और कभी कभी ऐसा बोलती है मेरे को टैप में नहीं खेलना अभी, तुम खेल सकते हो जब टैप खत्म हो जाए ना चार्ज। कैसा लग रहा है तुमको? क्या बोलना चाहती हो तुम ये टैप वाले इंसिडेंट पे? क्या बोलना चाहती हो? एक बार तो क्या हुआ, मैं फोन पे खेल रहा था, ये टैप पे खेल रही थी, टैप का बैटरी था, वो बोलती है सुनो ना अगर तुमको टैप में खेलना है, टैप में तो बड़े से खेल सकते हैं ना, तुम्हें मजा आएगा बहुत, मेरे को फोन दे दो और तुम टैप ले लो। मैंने इसको फोन दिया, फिर देखा तो टैप पे चार्ज ही नहीं और उधर से भाग गई। कैसा लग रहा है जीवी? अच्छा लग रहा है। ट्रिक्स खेल के तुमको कैसा लग रहा है विवान पे, और ये सारी ब्लेम सुन के कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है कि ये ना मतलब तुमने ये चीजें टॉपिक में चेंज करो, तुम समझती हो मैं तुम्हारे सारे टैक्टिक्स और ट्रिक्स समझ लेती हूँ, ऐसे समझ लेती हूँ। हाय गाइस, दैट वाज इट फॉर टुडेज व्लॉग, दिस वीक्स व्लॉग एक्सटेंडेड वे आउट ऑफ द लिमिट। इफ यू कंबाइन द पार्ट 1 एंड पार्ट 2 ऑफ दिस व्लॉग, इट्स लाइक 30 मिनट्स लॉन्ग। व्हाट आर यू डूइंग शेशे? What are you doing? But let me know in the comment section below if you like these part 1, part 2 types of vlogs, then we'll do more of it. Thank you so much for watching the video guys. I hope you watched the Thursday sketch as well. Do subscribe to my channel, The Controversial Kid. Bye!